गांधी साहब आज जिस क्लास को सोसाइटी की जिस क्लास को मुखातिब करके अपना असर छोड़ रहे हैं वो क्लास वो है जो सोसाइटी की क्रीम है पढ़े लिखा जहन जदीदन तालीम याफ़्त जहन बासर जहन मतम जहन तो इस हाल के बाद आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो सोसाइटी को उसमें उनकी फ़िक्र का महफूज नहीं हो रहा या वो आम मुसलमान से मुखातब नहीं हुए जी पहले तो मेरा ये तसवर ही मुख्तलिफ है कि सोसाइटी की क्रीम क्या होती है मैं तो उसको सोसाइटी की क्रीम नहीं मानता जो सोसाइटी पर गैरों की तरह से उंगली उठाते हों वो उनका उनके वो जहनी तौर पर सोसाइटी में जी ही नहीं रहे होते वो जहनी तौर पर इस सोसाइटी से बाहर किसी और सोसाइटी में जी रहे होते हैं और उसी सोसाइटी के नुक़ नज़र से अपनी सोसाइटी पर जहाँ के उनके पैदाइश हुई होती है उस पर वो चीनी कर रहे होते हैं बाकी रही ये बात आपको कि आपको मालूम होगा कि मगरब के अंदर भी सेकुलर्जम की तरफ जब इंसान बड़ा है तो वो इब्तदाई जो बहसें हैं वो तो मज़हब के अंदर से शुरू हुई हैं लेकिन उन बहसों की तरक्की याफ्ता शक्लें जो हैं वो हमें सेकुलर्ज़म की शक्ल में मिलती हैं इसी तरह से हमारे यहाँ भी वो जदीद जहन जिसे आप जदीद जहन कहते हैं अगरचे इस पर बड़ी तवील बहस की ज़रूरत है कि जदीद जहन किसे कहा जाए मैं तो जदीद जहन के बारे में मिसाल के तौर पर गुरु गांधी साहब कहा करते थे कि मैं जदीद जहन से मुखातिब हूँ तो मैं उनसे कहता था वो जदीद जहन के जब एक पंडित इंडिया से उठ कर अमरीका में जाता है तो उसको सबसे ज़्यादा ऑडियंस अमरीका में मिल जाती है एक बख्शू जो है यहाँ से उठता है चाइना से उठता है और वो यूरोप में जाके अपने सबसे ज़्यादा गुरविदा बना लेता लोगों को ये है ना जदीद जहन तो इस पर वो थोड़े से कच्चे भी हो गए थे कि जिस शख्स को ये जदीद मानते हैं जदीद जहन से मुराद क्या है आज का इंसान आप इतना जनरलाइज़ नहीं कर सकते उसको कि आप कहें कि आज का इंसान किसी एक खत्े के इंसान को कहा जाए और फिर उस ख़ास ख़त् के इंसान को भी अगर आप जदीद जहन कहते हैं तो उसका तजिया करेंगे तो आपका जदीद और उसके जदीद में भी ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा दूसरी बात ख़ुद जदीद का लफ्स ये तो हर ज़माने में हर जदीद कदीम हो जाता है तो ये असलाह ही मेरे नज़दीक जो है मेले नज़र है कि आप कहें कि भाई ये बात जदीद है क्योंकि आज का जदीद जो है वो कल का कदीम हो जाएगा और वो हर जो बात आज आप हाल कह रहे हैं वो कल का माजी है तो ये बात नहीं कहनी चाहिए एक तो दूसरी बात यह है कि गांधी साहब ने जिस तबके को मुतासर किया है ये तबका दुनियावी जद्दोजहद में दुनिया के अंदर अपने आप को इस्टबलिश करने के हवाले से नस्बता कामयाब आप कहें इनको लेकिन अगर आप ये कहें कि हमारे यहाँ दीन की तबलीग व दावत दीन से मुतािर होकर ज़िंदगी बदलने वाले लोगों का जो एक ग्रोह है उसके साथ इनका कोई ताल्लुक है तो मैं नहीं समझता जिन लोगों की ज़िंदियाँ बदली हैं वो सूफिया के साथ या कम अज़ कम ऐसे लोगों के साथ मिलकर बदली हैं जिनका बहुत डाउन टू अर्थ लिविंग स्टैंडर्ड था जो लोगों के साथ उनके दुख दर्द में शरीक थे मिसाल के तौर पर मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं गांधी साहब के हल्के में था तो के और हमारे मुख्तलिफ मसालिक में जितनी भी अमवा हुई की उनमें कहीं भी गांधी साहब खुद भी मौजूद नहीं थे किसी नमाज जनाजे में और उनका कोई शागि भी नहीं होता था और मैं हर नमाज जनाजा में होता था और वहाँ जा ये शर्मिंदगी सी महसूस करता था कि मेरे हल्के का को कोई भी आदमी यहाँ मौजूद नहीं है मुझे एक बड़ा डिस्कनक महसूस हुआ वहाँ पर कि इनका कोई भी रिश्ता नहीं है हमारे साथ हमारे दुख दर्द में ये बिल्कुल शरीक नहीं है मैं वही नुकता नजर रखता था लेकिन मेरे उन्हीं इंसानी तल्लु की बुनियाद पर वो लोग मेरे वही अजनबी ख्याल आज भी बर्दाश्त करते हैं जो गांधी साहब के साथ की पर मेरे जहन में पैदा हुए थे लेकिन मुझसे वो ये बातें क्यों सुन लेते हैं और इनसे वो क्यों नहीं सुनते ये इनके सोचने की चीज है उसकी वजह यह मेरे साथ उनका एक इंसानी सतह पर रिश्ता मौजूद था जो इनके साथ नहीं बन सका और ये जो हमारे यहाँ यह ख्याल किया जाता है कि यही बा तबका है तो फिर मैं ये कहूँगा कि सरमायादार तबका तो सबसे ज्यादा बात ही है और जिन लोगों की वसाइल पर जिनका तसलुत या तसरुफ़ होता है उनको हमेशा सोसाइटी में अहमियत दी जाती है तो अगर इसी बुनियाद पर देनी है तो फिर हमारे यहाँ तो मीडिया पर सबसे ज़्यादा लेफ्टस्ट छाए हुए हैं जो खुदा को नहीं मानते तो फिर क्या हम इस वक्त उनके नुक़ः नज़र की बुनियाद पर सारी चीज़ों को तय करेंगे तो ये तो मेरा ख्याल है ये तनाजुर ही दुरुस्त नहीं है कि हम ये कहें कि क्योंकि ये लोग इस वक्त फ़लाँ पोजिशन पर हैं तो इनकी बात की बुनियाद पर हम अपना सारा तस्वुर दीन तय करना शुरू कर दें और इनको एड्रेस करने के लिए हम सारा बयानिया बदल दें हम सारी केमिस्ट्री अपनी चेंज कर लें मेरा ये ख्याल है कि हमें हमेशा लोगों की बड़ी तादाद को अवामनास को जहन में रखना चाहिए ये लोग अपने आप को उसी वक्त बदलते हैं जब अवामन्नास बदल जाते हैं ये सब ये सब लोग इनके रंग ढंग सब बदल जाएंगे जब लोगों को बदलावा देखेंगे ये आज देख रहे हैं कि लोग अपने माश में फंसे हुए हैं तो किसी भी ख्याल को कहीं भी बयान कर दें लोगों के पास लोग इस पोजिशन में ही नहीं हैं कि वो उठ के कहें कि भाई हमें ये चीज़ पसंद नहीं है हमारा मुतवसत तबका जो है वो अपने माशी मसाइल में इस हद तक घिरा हुआ है कि आप उससे ये तो नहीं रखते कि एक जुबान होकर ये, हो ये कहे कि भाई हमें ये चीज़ नहीं चाहिए ये हमारी पसंद की चीज़ नहीं है तो इसलिए ये अब हर एक को हक हासिल हो गया जो एक चैनल पर बैठ जाता है वो आके कहते हैं जी ये बात मशहूर है ये बात रेटिंग इसकी हाई है ये प्रोग्राम ज़्यादा देखा जा रहा है तो बस ठीक है उनकी सुननी पड़ती है हमें लेकिन अगर आप ये कहें कि यही लोग हैं हमारी क्रीम तो मेरे नज़दीक तो हमारी क्रीम हमारा तखलीकी वजूद है वो तखलीकी वजूद जो हमारे यहाँ आर्ट पैदा कर रहा है जो हमारे यहाँ तस्वीर बनाने वाला ख़ाती करने वाला करात करने वाला हमारा नकाश हमारा मैमार हमारा टीचर हमारा मौलवी ये वो सारे ये वो किरदार हैं जो मिल कर के सोसाइटी को बना रहे हैं जो असल में कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं ये बाकी लोग जो हैं ये हवाई बातें करते हैं इनका सोसाइटी के साथ असल कोई ताल्लुक नहीं आप क्या समझते हैं कि किमीर साहब की जो फिक्र है और जिसको वो लेकर चल रहे हैं आज के आने वाले वक्त में आज से दस बीस चालीस पचास साल बाद इसका तारीख़ में क्या मुकाम होगा क्योंकि माशरा तो उसी सम में जा रहा है जो हमारी रिवायती दिनी फिक्र से बाहर मुख्तलफ है आप उसको सेकुलरजम कह लें जदत कह लें मॉडर्निजम कह लें जो भी कह रहे जी जो माशरा है जिस तरफ आप उसे जाता हुआ देख रहे हैं आ, माशरा बज़ाहिर जहाँ जाता हुआ नज़र आ रहा है आपको ये तनाजुर भी आपको इस वक्त मीडिया और वो लोग दे रहे हैं जो माशरे को बज़ाहिर यूँ लगता है कि लीड कर रहे हैं लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है कि माशरा हमेशा एक नए रास्ते के ऊपर चल रहा होता है एक मख्तलफ़ रास्ते पर चल रहा होता है वो रास्ता जिसके बारे में इन लोगों को जो कि तहजीबी शहर से आ रही हैं अंदाज़ा नहीं होता आप अपने फिक्री सफ़र के दौरान एक ज़माने में जावेद अहमद गांधी साहब के साथ वाबस्ता रहे उनके इदारे के साथ उनकी फ़िक्र के साथल तो बहुत गुजारा बहुत क्लोज आपने उनको देखा वो फिर एक वक्त आया कि आप अपने आप को उनसे आपने अलग किया या अलग पाया कुछ उस सफ़र की रुदाम और फिर वो फ़र्क क्या हुआ अख्तलाफ क्या हुआ और आज आप कहाँ खड़े हैं उस पर बयान कीजिए जी गांधी साहब से मिलने से पहले मैं जिन दो शख्सियात से मुतासर था उनमें सरफहरिस्त इकबाल थे और दूसरे नंबर पर सैद मदूदी थे और इन दोनों की फिक्र का एक मुरक्कब था जो जिसमें जिसके साथ मैं जी रहा था तो गांधी साहब से जब मेरी मुलाकात हुई और मैंने उनके कुछ मजामीन पढ़े तो पहले तो मुझे उनकी नस्ल बहुत अच्छी लगी फिर उसके बाद उनके अशार उनकी शायरी देखने का मौका मिला तो अगरचे ना मैं ये तो कभी भी महसूस नहीं किया मैंने कि वो इकबाल की तरह के शेर कहते थे लेकिन मुझे यूँ लगा कि वो जो दो शख्सियात मेरे अंदर कहीं जी रही हैं वो इस शख्स के अंदर मुझसे बेहतर अंदाज़ में अपना इजहार कर रही हैं तो इस तरह से मुझे भी उनसे मोहब्बत पैदा हुई और फिर मेरे बहुत सारे सवाल ऐसे थे जिनके वो कामयाबी से जवाब देने में भी जवाब दे पाए वो इसके बाद मेरी ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं इनके साथ इनके काम का हिस्सा बनूं और दीन की दावत का जो काम है वो इनके साथ मिलकर किया जाए तो जितना आर्सा मैंने उनके साथ मिलकर दीन की दावत का काम किया है उसमें मुझे फिर यह अंदाज़ा हुआ कि इनका मिजाज दाहियाना नहीं है इनका मिजाज जो है वो महक्ना है और एक महक्ाना मिजाज रखने वाला शख्स जो है वो अपील नहीं रखता जिससे लोगों के दिल बदल जाए तो बहुत थोड़े अरसे में कोई पाँच सात साल के अंदर मुझे ये अंदाज़ा हो गया कि ये सिवाय सुूफिया के इस मेथड को इस केमिस्ट्री को कोई समझ नहीं सका अभी तक हमें सूफिया के तस्वर शरीत से अख्तिलाफ़ हो सकता है लेकिन उनके सिखाने के तरीके से इंस्पायर करने का जो उनके अंदर एक मादा पाया जाता है जिस तरह से वो डाउन टू अर्थ होते हैं जिस तरह वो आवाम के साथ घुलते हैं जिस तरह वो गैर मुतासब होते हैं ये चीज़ जो है वो इन लोगों का मिजाज नहीं है तो फिर मुझे लगा कि मुझे अपने आप को इससे अलग कर लेना चाहिए और दीन की दावत का कोई भी ऐसा इदारा कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म आइंदा मुझे नहीं ज्वाइन करना जो मकाना होगा देखिए खासतौर पर उनकी फिक्र के हवाले से आपने कुछ आ, आ, कुछ चीज़ें देखी हैं आपने बात की है जी वो तो आ, एक बिल्कुल जी बिल्कुल कुछ ऐसी चीज़ें मैंने देखी जो कि किसी भी शख्स में क्योंकि हम इंसान जो है वो हम तज़ाद हम हमारे अंदर मौजूद होते हैं और ये दावा किसी भी शख्स के बारे में करना कि मैं बिल्कुल पूरे इतमान के साथ कह सकता हूँ कि आप अगर चाहें और मेरे साथ कुछ वक्त गुजारें तो मेरे सामने आप मेरे तजाद जो हैं वो रख देंगे अब ये मेरे जरफ़ पर इसका आप समझ लीजिए कि सारा दारदार होगा कि मैं इनमें से कितनी चीज़ों को कबूल करता हूँ या नहीं करता या ये कहें कि इसको मेरे फैन पर भी आप छोड़ दें कि ज़रफ़ अगर मेरा ठीक था भी और मुझे आपकी बात नहीं समझ में आई तो मैं ये भी कह सकता हूँ कि भाई मैं पूरी ईमानदारी से आप, आपके साथ इख्तलाफ रखता हूँ तो गांधी साहब के बारे में मुझे उन पर यह एतबार था मैंने उनसे कई दफ़ा ये भी कहा कि सर मुझे ये मालूम नहीं है कि आप जो तस्वुर तो दीन बयान कर रहे हैं वो सनदन दुरुस्त है या नहीं है मुझे वो अपने दलाइल में दुरुस्त लगता है तो मैं आपके साथ क्योंकि मैं तो आजम दीन नहीं हूँ आपकी बात को मैं यूं नहीं चेक कर सकता कि आप जिस हदीस को बयान कर रहे हैं मैं उस हदीस को जाकर के चेक करूं आप मजीद की क़ायद बयान करें और मैं क़ुरानी मजीद की ज़ुबान लगत और तफासिर की रोशनी में उसको देखने का अहल हूँ ऐसा तो कभी भी नहीं था मुझे यूँ लगता था कि जो आप बात कर रहे हैं उसके दलाइल दुरुस्त हैं तो जब इन्हीं दलाइल में मुझे कहीं खामी नज़र आई है तो मैंने वो बयान भी की है और उसी बुनियाद पर फिर मैं पीछे भी हटाऊँ मिसाल के तौर पर गामीरी साहब बड़े के साथ एक बात कहा करते थे कि इंसानी फितरत ये है तो मैं भी एक नफसियात का तो लबा हूँ और मैं भी अपने तौर पर इंसानी फितरत के बारे में जानने की कोशिश करता रहता हूँ तो फितरत के बारे में उनका इतना लगा बंधा और इतना हार्ड जो रूल था कि जिसकी बुनियाद पर वो ये कहते थे कि जी मैं साबित कर सकता हूँ तो पहली बात तो ये कि इल्म की दुनिया में हमने तो साबित होती हुई चीज़ें नहीं देखी अभी बस आपको अपने दलाइल रखने होते हैं और आपको फिर उठ जाना होता है उसके बाद आप ये नहीं कह सकते और फिर आपका मजाक उड़ेगा अगर आप ये कहेंगे कि मैं साबित करके जा रहा हूँ यानी आपके सामने बैठे हुए लोग कहें कि हमें बात समझ में नहीं आई और आप ये कहकर उठें कि ये साबित करके जा रहा हूँ तो इससे बड़ा कोई मजाक नहीं है और ये गांधी साहब की आदत बन चुकी थी कि वो टी पर भी आते थे तो कहते थे तो मैं साबित करके दिखाता हूँ तो आज तक तो कोई ऐसी बात तो उन्होंने नहीं की जो वो साबित करके चले गए हो और उनके सामने बैठे हुए लोगों ने भी कहा हो कि वो साबित।, साबित होने का कम से कम मैार ये है कि जिस शख्स के साथ आप बात कर रहे हैं वो तो कम से कम एतराफ़ कर ले बाकी लोगों को तो चलिए आप छोड़िए जो बाहर बैठे हैं तो एक तो उनका ये इल्ज़ाम जो था मुझे पसंद नहीं था और दूसरा ये कि तस्वर तो फितरत के बारे में उनकी जो फिर इसी तरह बहुत सारी बातों में उनका बहुत जल्दी रुजू कर लेना पहले ये मेरे पसंदीदा चीज़ों में थी लेकिन बाद में मुझे इसका एहसास हुआ कि ये बहुत ज़्यादा गौर करके भी काम नहीं करते अगर एक चीज़ पर एक अरसा डेरा डालने की ज़रूरत थी तो उस चीज़ को बहुत जल्दी बयान कर देते हैं और अपने नतज फिक्र जो है उनको पका कर नहीं देखते उसको जिसे कहना चाहिए वेल बेक नहीं रखते बहुत जल्दी उसका इजहार करते हैं और ये बहराल उनकी आली जरफ़ी रही है कि उन्हें जब भी अपनी गलती का एहसास हुआ है तो उन्होंने रुजू किया है उन्होंने कहा है कि हाँ ये मेरी गलती थी और मुझे अब इससे बेहतर ख्याल मिल गया इससे बेहतर तस्वुर तो मिल गया मैं इस पर आ गया हूँ इसी तरह एक गुफ्तु के दौरान उन्होंने मैं ख़ाती का तलब इल हूँ और विजुअल आर्ट्स मेरा मैदान है तो उन्होंने एक दफ़ा एक जुमला कह दिया एक दस क़ुरान के दरमियान कि ख़त नस्क जो है ये हाथ उठाए बग़ैर लिखा जाता है तो मैंने दिल में सोचा कि अगर तो मैं अभी इनसे कह दूँ तो इनकी इंसल्ट हो जाएगी तो मुझे इनसे प्यार है तो बेहतर यह है कि ये बात कभी इनसे अलग से बैठ के कर लेंगे कि भाई ये बात आपने कहाँ से ली लेकिन इसके साथ ही मेरे अंदर एक एहसास पैदा हुआ कि जिन मामला में मैं इन इनका एतबार करता हूँ वो मेरे मैदान भी नहीं है तो वो भी मेरा एतबार शेख हो गया इसलिए कि ये मैदान में ये तो इसको नहीं जानते थे तो इन्होंने इतनी गैर गैरजिमेदारी से यहाँ बयान कर दिया और ये मेरे मेरा क्योंकि ये डिसिप्लिन है तो यहाँ से मैंने इनकी ये गड़बड़ देख ली लेकिन अगर इसके साथ में अरबी ज़ुबान का माहिर होता अगर मैं तारीख़ पर अगर मैं रिजाल पर अगर मैं फ़िका पर अगर हदीस पर नज़र रखता तो फिर क्या क्या मैं ना चीज़ें देखता तो ये एहसास मुझे उसी लमहे हुआ और फिर मैंने निजी महफिल में जाकर उन्हें इसका एहसास भी दिलाया और उन्होंने एतराफ़ किया कि हाँ ये मुझसे गलती हुई थी तो ये एक बड़ापन भी था उनका और इस पर मुझे भी एहसास ये हुआ कि हाँ जो मैंने इनसे कहा था उस मौके पर मुझे नहीं कहना चाहिए था वाक़ता ये एक निजी महफिल में ही कहना चाहिए था लेकिन आज जो मैं ये बात शेयर कर रहा हूँ वो इसलिए नहीं कर रहा कि मुझे गांधी साहब की ज़ात को यहाँ पर कोई उछाल करके कुछ हासिल होना है यहाँ कहने का मकसद सिर्फ ये है कि जब भी किसी शख्स के अंदर हम कोई ऐसी बात देखते हैं कि जो हमारे दायरा इल्म की चीज़ होती है और उसमें हमें लगता है कि ये बदती कर रहा है तो उसके असरा उसकी बाकी बातों पर भी पड़ते हैं मैं उसूल असल में ये बयान करना चाह रहा हूँ इसका इतलाक़ आप किसी भी शख्स पर कर लें या अपनी ज़ात पर कर लें तो क्योंकि गांधी साहब उस वक्त मेरे सामने मौजूद थे और अच्छी बात मैंने आपके सामने ये भी रखी कि जब ये बात इसका मैंने उनके सामने इजहार किया तो उन्होंने फ़ौरन रिजू किया और कहा कि हाँ इस मामले में मुझसे गलती हुई थी और आपसे पूछे बगैर मुझे इन चीज़ों को तय नहीं करना चाहिए सही चूँकि <coughs> आप इतना अर्सा उनका स्कूल का वाबस्ता रहे तो यकीन बात है कि उसके बाद भी उनके उनकी फिक्र और सोच से एक हद तक आप आपकी दिलचस्पी रही होगी या आप देखते रहे होंगे तो आमदी साहब आज जहाँ खड़े हैं और जिस तरह से वो जदीद जहन रखने वाले आज के नौजवान को या आज के आवाम को मुखातिब कर रहे हैं और दीन का जो तसुर वो उनको पेश कर रहे हैं और जिसको वो कबूल भी कर रहे हैं और इस पूरे पस मंज़र में आमदी साहब पे हमारे बहुत से लोग रिवायती फ़िक्र वाले ख़ास तौर पर एक उनको थोड़ा तो सा शक की निगाह से देखते हैं तो ये पूरा मंज़र आप इसको बाहर बैठ के बैसीत के, सामे के, तारे के कैसे देख रहे हैं? हाँ जी मैं मैंने ये बात गांधी साहब से खुद कही भी मैंने उनसे कहा कि जब आप हमारी सोसाइटी पर तनकीद करते हैं तो कभी ये नहीं लगा कि घर के आदमी होकर के तनकीद कर रहे हो यूँ लगता है जैसे बाहर बैठा हुआ कोई आदमी मज़ाक उड़ा रहा हो कि देखो इस घर के लोग ऐसे हैं ये बड़े गंदे रहते हैं ये बड़े गलीज हैं ये बड़े नाफहम बड़े कम फहम हैं ये बड़े लड़ाका हैं बड़े जूत रंज हैं तो इसमें वो अपनाइत वो रिश्ता वो दर्द ही महसूस नहीं होता जो बदल के रख देता है इंसान को जो सूफ़ी का दर्द है सूफ़ी का दर्द घर के अंदर का दर्द है वो बाप का दर्द है वो बहन का दर्द है वो माँ का दर्द है वो बेटे का दर्द है वो भाई का दर्द है वो दर्द गांधी साहब के इस पूरे तस्वुर तब्दीली में यानी तब्दीली का जो उनका तस्वुर उसमें नज़र नहीं आता और यही मैंने उनसे कहा था कि आप कभी लोगों को उनके बातें नहीं बदल सकेंगे आप लोगों के दिमाग की बिल्कुल ऊपरी सतह पर ना अपना कोई हिस्सा अपनी कोई जगह बना पाए हैं आखिरी मंजिल पर ये जो दिलों की गहराई है ना वहाँ आप कोई आपका कोई रसूख आपका कोई असर नहीं होगा इसलिए कि लोग आपको देखते ही ये महसूस करते हैं कि आप तो उन पर आवाज़ें कसने वाले बाहर से इस्तेजा करने वाले उनकी तहकीद करने वाले कोई शख्स है आपको कोई दर्द नहीं है आपका कोई मसला नहीं है इस सोसाइटी को बदलना आप बाहर खड़े हैं मग़रब की नज़र से देख रहे हैं हमें, और मग़रब की नज़र से देखने वाला एक आदमी जो अंदर से मरूबीत का शिकार है उसका उसको कोई दर्द नहीं होता हमारा दर्द जिनको है वो यही बातें करेंगे मैंने उनसे कहा मैंने कहा कि आपके बहुत सारे थीसेस से मुझे इतफाक़ है लेकिन जब मैं किसी से ये बात करता हूँ तो वो बदल जाता है मैंने बहुत सारे लोगों से ये बातें की और बहुत सारी ज़िंदगी के साथ के लिए मेरे साथ अटैच हो गए हैं वो मुझे नहीं छोड़ते बातें मैं वही कर रहा हूँ जो आपके नतयज फ़िक्र हैं उसकी वजह यह है कि उन्हें मेरे दर्द पर कोई शक नहीं है उन्हें मेरे रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है तो आप भी साहब की फिक्र से मुता बहुत से अफरा उनके साथ वाबस्ता हैं बहुत अच्छे से वो चल रहे हैं जी बिल्कुल तो लेकिन मेरा ये ख्याल है कि उसी केमिस्ट्री के लोग उन्हें पसंद कर रहे हैं जिनका इस सोसाइटी के साथ वो दर्द का रिश्ता नहीं है वो इस सोसाइटी को ऊपर से बस उंगली कस उंगली दिखाने वाले कि तुम ये हो तुम ये हो बस इल्ज़ाम लगाने वाले हैं वो सोसाइटी की केमिस्ट्री के अंदर उतर के और उसके उसके घर का फर्द बन के बात नहीं करने वाले तो वही कबीला उन्हें पसंद करता है जिस कबीले के वो जहनी तौर पर खुद हैं एक बात वो मुझसे कहने लगे एक दफ़ा कि ये जो मार्जिन आप मुझे नहीं देते और आप मुझ पर यह एतराज़ करते हैं कि मुझ में ये दाईना जज्बा कम है और मैं एक महक्ना नज़र से देखता हूँ तो ये मार्जिन आप मुझे वैसा मार्जिन क्यों नहीं सोसाइटी दे सकती जैसा कि उसने इकबाल को दिया था क्या इकबाल ने ऐसी ऐसे एतराज़ अपनी सोसाइटी पर नहीं किए थे जिस तरह के मैं कर रहा हूँ क्या इकबाल ने नहीं कहा था कि तुम्हारी फ़िक्र जो है वो जंग आलू है तुम कुरानी मजीद से ताल्लुक़ तोड़ चुके हो क्या मैं वो बातें नहीं कर रहा तो मैंने उनसे कहा था कि इकबाल ने नेम दीन होने का दावा नहीं किया था इकबाल एक मजहबी शख्सियत के तौर पर सोसाइटी के अंदर इस्टैब्लिश नहीं हुआ था वो एक आर्टिस्ट के तौर पर सोसाइटी के अंदर इस्टैब्लिश हुआ था जिसको ये मार्जिन सोसाइटी पहले से देती है सोसाइटी एक फ़नकार को एक शायर को यहाँ तक इजाज़त देती है कि वो खुदा के साथ दस्तोगरबान हो जाए लेकिन एक आलम दीन को जो कुरान मजीद को लेकर के खड़ा हो जो कहे कि मेरे पास ये किताब है और वो दरस कुरान में ये बात कर रहा हूँ उसको ये मार्जिन सोसाइटी नहीं देती और अगर वो ये तय करे कि उसको ये मार्जिन मिलने चाहिए तो इसका मतलब यह है कि वो तहजीबी शौर नहीं रखता उसको ये इल्म नहीं है कि जिस मेंबर पर जिस जगह पर वो बैठा उसके ये तकाजे नहीं हैं जो तकाज़े इकबाल की पोजिशन के थे और फिर अगर आप इकबाल वाले मार्जिन लेना चाहते हैं तो फिर आपको इकबाल के दर्जे का आदमी होना चाहिए उसी तरह का आर्टिस्ट होना चाहिए और ये सारे जो आपके साथ दूसरे सबके लाके लगे हुए ये नहीं होने चाहिए क्योंकि ये मौजूद हैं और आपका एक ख़ास पस मंज़र है तो सोसाइटी फिर आपको वो वाली मार्जन्स नहीं देगी जो उसने एक आर्टिस्ट को देने थे